एबे आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र पक्षर पाणीपाग जनित एक विशेष सूचना सामना आसी। तेज बर्तमान जहाँ सूचना मिली 48 घंटे प्रबल वर्षा रही बिजुली घड़घड़ी सह प्रबल वर्षा को नहीं आंचलिक जलवायु केन्द्र पक्षर ओडिशा केतक जिला वार्निंग जारी होती। तेज ओडिशा के सब जिले में अधिक मात्रा वर्षार संभावना रही वीडियो संपूर्ण अपडेट पाइपर। पूर्व वीडियो को लाइक करूँ, चैनल को सब्सक्राइब कर पाखर बेल आइकन को दबाई ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर रखु जहाँफल न्यूज रिलेटेड लेटेस्ट वीडियो सर्वप्रथम आम चैनल रे आपण पाई परिबे। तेबे लेट न करि चलंतु खबर पर नजर पकाइबा। तेबे वर्तमान जहाँ सूचना मिली दुर्बल होउछि लघुचाप, तथापि यार प्रभाव में आज आसंता 48 घंटा पर्यंत वर्षा जारी रहिबो। अनेक स्थान में बिजुली घड़घड़ी सहित प्रबल वर्षा को नहीं जलवायु केन्द्र पक्षर वार्निंग जारी होइछि। उत्तर ओडिशा रे भल वर्षा हेबा नहीं पाणीपाग विभाग पक्षर सूचना दी जाइछि। 48 घंटा पर भी राज्य में किछि स्थान में हालुकारू मध्यम वर्षा होबार संभावना रही। आगामी 7 दिन जाए मौसमी प्रत्यावर्तन पर पाग अनुकूल हेब नाही बोली सूचना देइछि पाणीपाग विभाग। तेबे प्रबल वर्षा भी थमुनी गरम। राज्य में प्रबल वर्षा होउथिले मध्ये अनेक स्थान में गरम एवं गुळुगुळी अनुभूति हेउछि। गतकाली गजपति जिलार परालाखेमुंडी ठारे सर्वाधिक उत्तप्त सहर रहिथिला, जोंठारे 35.2 डिग्री सेल्सियस तापमात्रा रेकर्ड कर दैछि। सेपरि भुवनेश्वर रे 30.2 डिग्री सेल्सियस और कटक रे 29.0 डिग्री सेल्सियस रे तापमात्रा रेकर्ड कर दैछि। एहासो कंधमाल जिलार फुलबाणी रे सर्वनिम्न 21.9 डिग्री सेल्सियस तापमात्रा रेकर्ड कर दैछि। चलित मौसमी सीजन रे राज्य रे जून 1 तारु ए जाए 1051.1 मिलीमीटर वर्षा रेकर्ड होइछि। एबे भी 7% नियंटिया वर्षा रहिछि। 1125.7 मिलीमीटर वर्षा स्वाभाविक रहितला बेले वर्तमान सुधा गोटे जिले में स्वाभाविक वर्षा ठारू अधिक वर्षा होइतिला मध्ये 21 जिले में स्वाभाविक वर्षा रेकर्ड होइछि और 8 जिले में नियंटिया वर्षा रेकर्ड कर दैछि। पुरी भद्रक अधिक नियंटिया वर्षा रही। यह सब जिला को बिजुली घड़घड़ी सतर्क रही। आगामी 24 घंटा मध्य राज्य में अधिकांश जिले में प्रबल वर्षा सह बिजुली घड़घड़ी होबार संभावना रही, जहां नहीं पुरी, खोर्धा, कटक, जगतसिंहपुर, केन्द्रापड़ा, भद्रक, जाजपुर, ढेंकानाल, बालेश्वर, मयूरभंज, केन्दुझर, अनुगुल, देवगढ़, सुंदरगढ़, झारसुगुड़ा, संबलपुर, बौद्ध, सोनपुर, बलांगीर, नुआपड़ा और बरगढ़ जिले में येलो वार्निंग जारी होइछि। आंचलिक जलवायु केन्द्र पक्षर एसबू जिले में वज्रपात आशंका को नहीं सतर्क सूचना परामर्श देइछन्ति आंचलिक पाणीपाग विभाग। केबेटु कमिबो वर्षा? सेहिपरि काली मध्य राज्य में किछि स्थान में प्रबल वर्षा रही। एथिपाई बालेश्वर, मयूरभंज, केन्दुझर, भद्रक और सुंदरगढ़ जिले में चेतावनी जारी होइछि। परे 27 तारिख ठारू जदिओ वर्षा लागि रहिबो मात्र वर्षार परिमाण कमिबो। वर्षा को नहीं कौन सतर्क सूचना जारी कर नहीं पाणीपाग विभाग पक्षर से आपण मैंने अलर्ट हूँ। तेज आपण मैंने क्यों जिलूर आम वीडियो को देखुं आपण अंचल में वर्षार परिमाण क्यों रही वीडियो कमेंट बॉक्स में निश्चय कमेंट कर जनातु। तेज यह आज मुख्य खबर। जदि वीडियोटी आपको भल लगी था वीडियो को लाइक करूँ, सांगसाथी मान सहित वीडियोटी को अधिक अधिक मात्रा व्हाट्सएप जरिए शेयर करूँ। जदि आम चैनल अच्छा प्रथम थर पर चैनल वीडियो देखुं चैनल टी सब्सक्राइब कर पाखर बेल आइकन को दबाई ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर रखु जहाँफल लेटेस्ट पाणीपागर सठिक सूचना सर्वप्रथम आम चैनल पाई परिबे। ब्यूरो रिपोर्ट, मिलन, ओडिशा।